मेरी और विशाल की शादी मेरे पापा की मर्ज़ी से हुई थी। मेरे पापा के ऑफिस में विशाल एक इंजीनियर की नौकरी करते थे और पापा को उनकी ईमानदारी, मेहनत और लगन बहुत अच्छा लगा था और मैं पापा की फैक्ट्री संभालती थी। मेरे पापा ऑफिस में बैठते थे। मेरी विशाल से कई बार मुलाकात हुई थी, लेकिन उस वक्त मुझे यह नहीं पता था कि विशाल मेरी ज़िंदगी में हमसफ़र बन जाएंगे। जब पापा की कुछ तबीयत खराब हुई तो पापा को लगा कि अब मेरी शादी कर देनी चाहिए ताकि वो मुझे अपने घर में देखकर सुकून हासिल कर सके। तब पापा ने रिश्ते देखने शुरू कर दिए। अपनी ही बराबरी में रिश्ते देखते देखते कुछ वक्त गुजर गया, लेकिन पापा को कोई रिश्ता समझ नहीं आया क्योंकि हम लोग काफ़ी अमीर थे और हमारे जैसे अमीर ख़ानदान में ज़्यादातर लोग अपनी पसंद की ही शादी करते थे या फिर लव मैरिज कर लेते थे। फिर एक दिन पापा ने अचानक ही विशाल को मेरे लिए चुन लिया। तब पापा ने मुझे विशाल के बारे में बताया तो मैं हैरान रह गई क्योंकि वो किसी तरह से हमारी बराबरी का नहीं था। लेकिन पापा कहने लगे कि बेटा, वो बहुत शरीफ लड़का है, मुझे यकीन है वो तुम्हारी मदद करेगा और कभी तुम्हारे साथ बुरा करने की नहीं सोचेगा। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी शादी ऐसे इंसान से हो जाए जो तुम्हारी कदर करे। विशाल से अच्छा मुझे कोई नहीं लगा जिससे मैं तुम्हारा रिश्ता तय कर सकूं। तुम मेरे करोड़ों की जायदाद की मालिक हो। विशाल एक समझदार व मेहनती इंसान है। वो तुम्हारे साथ मिलकर मेरे कारोबार को बहुत आगे ले जाएगा और तुम दोनों एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकोगे। पापा के इस बात को तो मैं पहले से ही मानती थी कि विशाल बहुत मेहनती इंसान है, क्योंकि मैंने उसे कंपनी में बहुत लगन के साथ काम करते हुए देखा था। विशाल अकेले ही अपने घर पर रहता था। ये जानकर तो पापा और भी बेफिक्र हो गए थे कि विशाल तो मेरी बेटी को बहुत प्यार करेगा। पापा ने एक दिन मौका देकर विशाल से हमारे रिश्ते की बात की तो वह हैरान रह गया। फिर मैंने विशाल से एक दो मुलाकात की और हमारा रिश्ता पक्का हो गया। और विशाल के कहने के मुताबिक पापा ने मेरी और विशाल की शादी बहुत अच्छे तरह से कर दी। शादी के बाद मैं विशाल के साथ पापा के दिए हुए बंगले में रहने लगी। विशाल मेरा साथ पाकर बहुत खुश था। पापा ने जो सोचा था वही हुआ कि पहली रात को विशाल ने खूब मुझे प्यार किया। सुबह उठी तो मैं लंगड़ा कर चलने लगी। इतना प्यार पाकर तो मैं भी खुश थी।